नमस्कार जी, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब खुश हैं, स्वस्थ हैं। और ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, तो कई सारे कमेंट आ रहे थे, नेचुरल साउंड में वीडियो अपलोड करो काऊ मिल्किंग की। तो वही वीडियो है। वैसे तो मैंने अपने चैनल पे कई सारी काऊ मिल्किंग की वीडियो अपलोड की हुई है, पर अभी कमेंट आ रहे थे, कई कमेंट आ रहे थे कि नेचुरल साउंड में अपलोड करो। चल खबर और कैसे बनना? एक ही बोलती है बार बार। ई नहीं